खांसी है, जुकाम है, अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हो, रात हो गई है, एकदम से बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है और दवाई भी असर नहीं कर रही है, तो ऐसे में रात में बच्चा चैन से सो जाए, क्योंकि बहुत दिक्कत होती है, रात भर बच्चा सो नहीं पाता खांसी से, जुकाम से, खरड़ खरड़ आवाज़ होती रहती है। बच्चे होते हैं, वैसे बड़े बड़े तक को भी खांसी जुकाम पूरी सर्दी रहता है, तो क्या करना चाहिए? छोटे बच्चों के लिए ज़्यादा दवाई भी नहीं दे सकते शुरू शुरू में कोई सी भी। सबसे अच्छा और सटीक इलाज है, मैंने भी अपनाया था, मेरे बच्चे छोटे थे तब, अब तो बड़े हो गए, बड़े हुए हैं, अब भी खांसी जुकाम होता है तो मैं इसको लगा देती हूँ, बहुत फ़ायदा होता है। बहुत ज़्यादा नोज़ी आ रही है, जुकाम है, तो इसका सबसे अच्छा क्या है कि डालडा लो, एक कटोरी में 2 चम्मच डालडा, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिला के, आधा से आधा 1/4 चम्मच सेंधा नमक मिला के उसको गर्म करके फिर गुनगुना हो जाए तब छाती पे, पीठ पे, बच्चों के हथेली पर लगा के उसको सुला दें। सुबह देखो इतना फ़ायदा मिलता है ना कि एक बार दवाई लेने से फ़ायदा नहीं मिलता, बट ये लगाओ तो फ़ायदा मिलता है। मैंने आज़माया है, मैंने बहुत लोगों को बताया है, आप सबको ही बताना चाहती हूँ, बहुत लोगों को नहीं पता होगा, कभी पहली बार माएँ बनी हैं, मुझे भी नहीं पता था, फिर मेरी दादी सासू माँ ने मुझे बताया ये, और मैंने किया। पहले तो मैंने सोचा यार क्या बताया है, फिर बाद में मैंने ये किया, इतना फ़ायदा सोच नहीं सकते। आप भी यूज़ करो। छोटे बच्चों को अगर ज़्यादा दिक्कत नहीं है, थोड़ी सी दिक्कत है, अभी आप नहीं ले जा पाते हो डॉक्टर के पास, तो पहले ये कर लो, उससे थोड़ा आराम मिलेगा, फिर उसके बाद आप डॉक्टर पर दिखा सकते हो। ज़्यादा सर्दी हो जाती है तो हम ये सर्दी ना हो ज़्यादा, उससे बचने के लिए कैस्टर ऑयल को ऐसे हाथ पे लगा के और आग, जैसे अगर हीटर चल रहा है, हीटर पे ऐसे सेक के बच्चों की छाती पे, हाथों पे, पैरों पे लगा के, पीठ पे लगा के, और उसको फिर सॉक्स पहना के सुला दो, बहुत मतलब सर्दी नहीं आती। तीसरा आप ये कर सकते हो, बादाम भूनकर उसको घिस लो, घिस घिस के उसका जो थोड़ा सा बादाम का पेस्ट बन जाता है, उसको दूध में मिला के, गुनगुने दूध में मिला के, और छोटे बच्चे को जैसे नहीं दूध ही दूध पीता है बच्चा, कुछ खा नहीं पाता, तो उसको एक खिला दो सुबह शाम, या फिर रात को सोते वक्त में एक बार चम्मच में लेके खिला दो, तो इससे भी सर्दी कम लग पाती है। लगाने के बाद अगर आपको आराम मिला तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि हाँ कुछ फ़ायदा। तो ये तो गाइज़ ये थे, मैंने जो मेरे बच्चे जब छोटे थे तब मैंने ये सारे उपाय किए थे, और मैं चाहती हूँ कि आप सब लोगों को भी पता चले। आप अभी बच्चे छोटे हैं, नहीं पता रहती है, और आसपास में भी नहीं होती जानकारी।